बिल्ली के बारे में ऐसी 7 बातें जो हम में से ज्यादातर लोग नहीं जानते। बिल्ली अगर खाने को मुंह मार दे तो वो खाना नापाक नहीं होता। यहाँ तक कि बिल्ली के छोड़े पानी से वजू भी किया जा सकता है। बिल्लियों को खरीदना और बेचना दोनों ही हराम है। बिल्ली को मारना और खाना भी हराम है। बिल्ली पर जुल्म करने की वजह से अल्लाह ने एक औरत को जहन्नम में डाल दिया। बिल्ली अगर किसी प्लेट पर मुंह डाले तो उसे साफ करने के लिए एक बार धोना ही काफी है। बिल्लियां नमाज को बातिल नहीं करती क्योंकि वो उन चीजों में से है जो घर में मुफीद है। अल्लाह के रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी का नाम बिल्लियों का बाप रखा, जिसे आज हम अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु के नाम से जानते हैं। वीडियो को सदका समझकर आगे शेयर कर दीजिए।